अंदर हमने डाल दिया। अब यहाँ पे ये जो सुराख है, ये मेन शाफ्ट का ये जो डाट, इसको डाट बोलते हैं, इसको इसके सेम बराबरी में होना चाहिए। ये जो नीडल है, ये जो नीडल है, ये नीडल के सेम बराबरी में ये सुराख होना चाहिए। अगर ये ऐसे सुराख बिल्कुल ये सेंटर में आ जाता है, नीडल के सेंटर में आता है, तो मशीन के जब आप आयल छोड़ेंगे इसमें, तो ये आयल इसमें आएगा। जब इसमें आएगा तो आपकी मशीन बिल्कुल हल्की चलेगी। ये जो मेन शाफ्ट ये ख़राब नहीं होगा और आवाज़ नहीं करेगा और आपकी मशीन भारी नहीं चलेगा, आपकी मशीन जाम नहीं चलेगा। तो आपको क्या करना है, ये जो सेंटर है, ये जो सुराख है, और यहाँ पे ये जो ऊपर से जो हमने ये साफ़ किया हुआ है, इसमें जब आप आयल छोड़ेंगे तो ये मेन शाफ्ट में आएगा। लेकिन ये कब आएगा, जब ये जो सुराख इसके सेम बराबरी में जब आप सेटिंग करके इसका टाइमिंग देख के इस लट्टू को अंदर ठोकेंगे, मेन शाफ्ट को अंदर डाल के ठोकेंगे, फिटिंग करेंगे, तभी आप इसमें मशीन का आयल छोड़ेंगे, इसके अंदर आएगा। तभी आपकी मशीन हल्की चलेगी, ना ही आवाज़ करेगी, ना ही कभी जाम होगी, ना ही मेन शाफ्ट आपका जल्दी से ख़राब होगा। ये सब आपका फ़ायदा रहता है। तो यहाँ पे क्या करना है, आपको ऐसे नीडल को लगाना है, ऐसे पहले, और ये जो सेंटर है डाट का जो सुराख है, इसके सेम बराबरी में ऐसे आपको ले जाके ऐसे फिट कर देना। यहाँ पे देखिए हमने फिट कर दिया ऐसे। बस आपको इतना करना है। इसके बाद ये जो आपका मेन शाफ्ट है, ऐसे अंदर करके इसको ठोक देना है। यहाँ से इसको ऐसे अंदर यहाँ से कर लेना है। देखिए ये आपका अंदर चला गया, आपने इसको ऐसे कर लिया। इसके बाद अब आपको क्या करना है, इस टाइप का एक बोल्ट चाहिए यहाँ पे। अब हम इसके हेल्प से इसको अंदर ठोक देंगे। मशीन को आपको ऐसे करना है। देखिए आपको मशीन को ऐसे करना है और इस तरह से बोल्ट चाहिए। यहाँ पे ऐसे बोल्ट रखिए और इसको हथौड़ी से मार के इसको अंदर ठोक देना है। तो इसको हम अंदर अभी ठोक देते हैं। ये आप देखिए, ये जो आपका मेन शाफ्ट है ये अंदर चला गया। अब आपको कैसे पता चलेगा कि ये जो आपका जो हमने बुश ये सेंटर लेके इसको हमने जो लगाया है, यहाँ पे ये जो डाट है, इसका जो सुराख है और यहाँ पे इसका सुराख है, कैसे हमको पता चलेगा कि ये बिल्कुल सेंटर में है। देखिए ये पता तब चलेगा जब आप इसमें आयल छोड़ेंगे, मशीन का तेल छोड़ेंगे और उसके बाद इसको चलाएंगे। 2-3 राउंड चलाने के बाद इसको जब आप ऐसे बाहर करेंगे, अगर ये इसमें आयल आएगा, अगर ये आयल आएगा तब आपको समझ लेना है कि ये सही है, इसका सेंटर बिल्कुल सही है। उसके बाद ये जो डाट है ये पूरा अंदर तक ऐसे ठोक देना है। जैसे पूरा अंदर था सेम इसको अंदर पूरा यहाँ तक लास्ट तक ठोक लेना है। हमने ऐसे ये बिल्कुल ठोक लिया। अभी देखते हैं थोड़ा सा और होगा तो इसको पूरा अंदर तक हम ठोक लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे अभी हम थोड़ा सा और बाकी है, तो यहाँ पे ऐसे करिए और इसको पूरा अंदर तक ऐसे आपको अंदर इसको ठोक देना है। ये देखिए ये आपका हो गया, सही है। अब देखिए अब आपको क्या करना है, यहाँ से इसको हम चला रहे हैं। अब हम इसमें आयल डालेंगे, तभी तो पता चलेगा कि ये जो आपका सेंटर में है कि नहीं है। तो इसमें हम छोड़ते हैं मशीन का आयल। देखिए, और यहाँ पे हम इसको करते हैं बाहर। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, ये आपका बिल्कुल ये सेंटर में आ गया है। यहाँ देखिए ये मशीन का आयल सही है। यहाँ पे हमने यहाँ पे मशीन का आयल छोड़ा तो यहाँ पे ये देखिए यहाँ पे ये आ गया, यानी कि ये आपका सही है। ये जो सेंटर हमने जो लगाया है ये सही है। तो ये तो हो गया। अब इसके बाद अब आप लोग क्या करेंगे, तो देखिए भाई, इसके बाद अब आप लोग करना ये है, ये जो सामी है, ये जो व्हील बूश है, इसको लगाना है। तो इसको कैसे लगाएंगे, ये भी बहुत आसान है।
कुछ नहीं करना है, केवल इसमें ये आसानी से ऐसे लगाना है और यहाँ से ऐसे इसको ठोक देना है। पीछे से ऐसे थोड़ा सा ऐसे हाथ लगाना है और यहाँ ऐसे ठोकना है। उसके बाद आपको क्या करना है, मशीन को ऐसे करना है। यहाँ पे ऐसे करने के बाद यहाँ पे ये जो बोल्ट है, इस बोल्ट को इसके नीचे लगाना है। उसके बाद ऊपर से इसको ठोक देना है। यहाँ से ऊपर से इसको ठोक देना है। तो इसके नीचे बोल्ट लगाते हैं हम। देखिए यहाँ पे हमने इस तरह से ये नीचे ये बोल्ट लगा दिया है। यहाँ देखिए इस तरह से आपको लगाना है, सही है। और उसके बाद ये ऊपर से ऐसे इसमें बोल्ट मार के आपको ठोक देना है। अभी हम इसको थोड़ा सा सीधा करते हैं। यहाँ देखिए दोस्तों, ये आपका हो गया। यहाँ देखिए आप कैसे पता चलेगा ये हो गया। इसको ऐसे ऊपर नीचे ऐसे हिलाना है। यहाँ देखिए ये इसमें पहले बता रहा है ऐसे, तो अभी ये सही से नहीं हुआ है। तो यहाँ पे भी आपको अब देखिए, अब इसको हम ठोकते हैं।